सो व्हाट इज़ अप यूट्यूब, अपन जा रहे हैं आज बाइक का टायर चेंज करने। जैसे कि देख सकते हैं कि बाइक का टायर ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, तो अपन जा रहे हैं आज बाइक का टायर चेंज कराना है। पूरा फ्लैट हो चुका है, तो ये काम भी बहुत दिनों से पेंडिंग था, तो सोचा आज चला जाए। तो भी जा रहा हूँ, पहले अल्पांश को उठाऊँगा मैं और उसके बाद हम जाएंगे कि टायर लगवाने। तो फ़िलहाल जा रहा हूँ मैं टायर चेंज कराने, और टायर इस बार लगवाऊँगा मैं अपोलो अल्फ़ा H1। इसके पहले लगा था MRF का, कोई लगा था कि जो स्टॉक टायर आते हैं MRF वाले वो लगे थे। अच्छा खासा चल गया भाई ये टायर लगभग चल चुका है 11,000 चल गया, और 10,000 चलता है टायर वैसे तो मैंने इसको 11,000 चला लिया, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। तो अभी जा रहा हूँ मैं, अल्पांश को उठाऊँगा, साथ में हम जाएंगे। हमने अपोलो का टायर का प्राइस पता करके आया एक दो जगह, तो जो पीछे वाला टायर है अपना वो 6,000 का पड़ रहा है। अंकल आगे देख लो यार, क्या कर रहे हो। तो 6,000 का पड़ रहा है अपन को, तो सही है, मतलब थोड़ा सा है महंगा पर ठीक है। अपन उतना रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि इस टायर पर मैं 55 वाली राइड करके आया हूँ, तो टायर निकल गया था भाई टायर का, 55 में हम घूम रहे, क्योंकि वहाँ तो ऐसी भगानी थी नहीं, वहाँ पर ऐसा नॉर्मली घूमना था हमें, तो ठीक है, अब उतना दिक्कत नहीं हुआ। और गाड़ी भी बड़े दिनों के बाद निकाला हूँ मैं, लगभग 1 महीने के बाद गाड़ी निकाला हूँ आज। 1 महीने से गाड़ी खड़ी थी, अभी दशहरा के दिन मैंने वॉश करा दिया था बाइक को, और पूजा वूजा करके वापस अंदर। तो भाई खुश वही सीन है यार, चलते। सो गाइस, अभी हम निकल चुके, जा रहे हैं MP नगर। मैं हूँ और अल्पांश से साथ में, मेरे साथ में ही है, पीछे बैठा बेचारा। तो हमने एक दो जगह बातचीत की है, तो फाइनल करेंगे MP नगर में ही लगवा लेंगे सीधा टायर, क्योंकि अपन को ज़्यादा वो नहीं होना, क्या नहीं होना, लोड नहीं होना, एक गए सीधा लगा लिए। क्या एक्सर वाला 125 और अपोलो टायर। Hello guys, it's Jovan, and you know what time it is? Disco time! तो अभी ये टायर चेंज हो रहा है अपना, बर्नआउट भी मार लिए। अभी हल्का सा स्ट्रगल चल रहा है, और चलो कोई ना, हो जाएगा। टायर की कंडीशन दिखाता हूँ मैं कैसा क्या हो गया है। फिलहाल थोड़ा टाइम हो गया है, रात हो गई है, तो उसका दिक्कत नहीं। ये लग रहा है अपना टायर थोड़ा दिक्कत हो गया था निकालने में।
पूरा वो हो गया, सपाट हो गया टायर। दिखाता हूँ कि निकलने का उसकी कंडीशन दिखाता हूँ टायर की, क्या सीन होगा। फिलहाल यहाँ पर गाड़ी का टायर निकल चुका है। गाड़ी बिना टायर का ऐसे दिख रही है फिलहाल। थोड़ा दिक्कत हो गया था टायर निकालने में, पर कोई ना, निकल गया आखिरी में टायर। अभी गया है, लग रहा है टायर अंदर लग रहा है। लगाते टाइम आप लोग को दिखाते हूँ। तो भाई ये लग चुका है टायर, फिलहाल कुछ ऐसा दिख रहा है। क्या ये लगा रहे हो इस पॉकेट? लगाओ भैया, लगाओ जल्दी। और इसका भी फीडबैक लेना है अपन को। सेक्सी तो दिख रहा है भाई टायर। भैया गाड़ी लेके जाओ सकते हैं। अब कहाँ चलना है बोलो? The next day. तो आज है अपना अगला दिन, और फिलहाल कल मैं वीडियो कंप्लीट नहीं कर पाया क्योंकि अंधेरा हो चुका था और थोड़ा सा दिक्कत भी हो रहा था। तो फिलहाल टायर लग चुका है अपना, और ये 150/60-70 जो भी होता हुआ स्टॉक टायर वही है। और मैंने हगर हटा दिया तो जिससे लुक अब बहुत तगड़ा आ रहा है। ठंड पे था, अभी शाम के बजे लगभग 5:30, तो आते। और एंगल का यहाँ थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है कि मेरे को क्या ही फीडबैक है भाई टायर का, अल्टीमेट। तो हल्का सा ट्रैफिक है, क्लियर करते हैं। मतलब क्या है ये? ओके, रेड लाइट अगेन। इतने दिनों के बाद गाड़ी भगाने का भाई अलग ही फन है। ओहो, आज के लिए ये हाइपर राइड बहुत ज़्यादा हो गया। तो अपन मिलते हैं फिर आपको अगली वीडियो पे। टिल देन बाय बाय। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आपको मालूम है क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।